गांव की सुबह शांति से भरी थी। तभी मीरा की जोरदार आवाज आई, मेरी दादी की अंगूठी गायब है। सब घबरा गए, खूब खोजा गया, लेकिन अंगूठी का कुछ पता नहीं चला। तभी मीरा की बिल्ली झुनझुनी अचानक दहाड़ती हुई बगीचे की ओर भागी। वो झाड़ियों से होते हुए पड़ोसी के घर की खिड़की पर चढ़ गई। अंदर एक बंदर खेलते खेलते वही अंगूठी घुमा रहा था। झुनझुनी ने फुर्ती से झपट्टा मारा, अंगूठी छीन ली और भागते हुए मीरा की गोद में ला रखी। मीरा की आंखों में चमक थी, उसकी दादी की निशानी मिल गई थी और हीरो थी उसकी प्यारी झुनझुनी। अगर आगे और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।